मेरी पसंदीदा कविता की काव्य पाठ श्रृंखला में आज प्रस्तुत है हिंदी के सशक्त और वरिष्ठ कवि श्री प्रकाश मिश्र की कविताएं। उनकी पहली कविता का शीर्षक है मेरी कविता के शब्द। मेरी कविता के शब्द कभी हिंदी में नहीं मिलते। मेरी कविता के शब्द कभी हिंदी में नहीं मिलते, पर अंग्रेजी में मिल जाते हैं। अरबी चीनी में नहीं मिलते तो क्या हुआ? सुदूर अफ्रीका के घने जंगलों में बसने वाले कबीलों की बोलियों में मिल जाते हैं। मेरी कविता के शब्द कभी हिंदी में नहीं मिलते, पर अंग्रेजी में मिल जाते हैं। चीनी अरबी में नहीं मिलते तो क्या हुआ? सुदूर अफ्रीका के घने जंगलों में बसने वाले कबीलों की बोलियों में मिल जाते हैं। पर एक वक्त ऐसा भी आता है जब मेरी कविता के शब्द किसी भाषा में नहीं मिलते। पर एक वक्त ऐसा भी आता है जब मेरी कविता के शब्द किसी भी भाषा में नहीं मिलते। तब कविता कमरे के सन्नाटे में घुलकर स्थिरता की पहाड़ की तरह लटकती है। तब कविता कमरे के सन्नाटे में घुलकर स्थिरता के पहाड़ की तरह लटकती है। पांवों में चक्र डाल इस कोने से उस कोने तक दौड़ती है। पांवों में चक्र डाल इस कोने से उस कोने तक दौड़ती है, और मैं एक दमनकारी दर्द से अभिभूत हो फर्श पर धम्म से बैठ जाता हूं। पर एक वक्त ऐसा भी आता है जब मेरी कविता के शब्द किसी भाषा में नहीं मिलते। तब कविता कमरे के सन्नाटे में घुल स्थिरता के पहाड़ की तरह चटकती है। पांवों में चक्र डाल इस कोने से उस कोने तक दौड़ती है, और मैं एक दमनकारी दर्द से अभिभूत हो फर्श पर धम्म से बैठ जाता हूं। कविता ज्योति की गतिवाही पटरियों पर चढ़कर भागती है। कविता ज्योति की गतिवाही पटरियों पर चढ़कर भागती है और कुहासे की गुदड़ी बुन रही किरणों को लतियाती है। पूरे वातावरण से झूठ बोल रही नदी को धकियाती है। पूरे वातावरण से झूठ बोल रही नदी को धकियाती है। गाल पर सूखे जल के दाग वाले वृक्ष से लपट रही 3 कुंवारी कन्याएं सुबह दोपहर शाम को सहलाती है। गाल पर सूखे जल के दाग वाले वृक्ष से लपट रही 3 कुंवारी कन्याएं सुबह दोपहर शाम को सहलाती है। और नीले कफन में लिपटे निवेदित उस प्राण पक्षी को, और नीले कफन के लिपटे निवेदित उस प्राण पक्षी को लाल पानी में अचानक आपद मस्तक में डुबोती है। कविता ज्योति की गतिवाही पटरियों पर चढ़कर भागती है और कुहासे की गुदड़ी बुन रही किरणों को लतियाती है। पूरे वातावरण से झूठ बोल रही नदी को धकियाती है। गाल पर सूखे जल के दाग वाले वृक्ष से लपट रही 3 कुंवारी कन्याएं सुबह दोपहर शाम को सहलाती है, और नीले कफन में लिपटे निवेदित उस प्राण पक्षी को लाल पानी में अचानक आपद मस्तक में डुबोती है। कविता उस प्राण पक्षी में इतना पुरुषार्थ भरती है। कविता उस प्राण पक्षी में इतना पुरुषार्थ भरती है कि पक्षी तस्वीर में गड़ी वक्त की दीवारों से टकराता है। इतना पुरुषार्थ भरती है कि पक्षी तस्वीर में गड़ी वक्त की दीवारों से टकराता है। सजीले खूंटियों से उलझे बतखों के सर पर नाचता है। रेत के धूल से प्यासी लौट रही सागर की लहरों पर तिरता है, और बेहवान में खिले धूमिल फूलों की तरह मुस्कुराता है। इतना पुरुषार्थ भरती है। कविता उस प्राण पक्षी
में इतना पुरुषार्थ भरती है, इतना पुरुषार्थ भरती है कि पक्षी तस्वीर में गढ़ी वक्त की दीवारों से टकराता है, सजीले खूंटियों से उलझे बतकों के सर पर नाचता है, रेत में धूप से प्यासी लौट रही सागर की लहरों पर तिरता है और बियावान के खिले धूमिल फूलों की तरह मुस्कुराता है। कविता पक्षी के पीठ से कूदती है, कविता पक्षी की पीठ से कूदती है और पूरे ब्रह्मांड को सराबोर कर सागर में धंस गए आकाश पर पाल डाले नाव से उतरती है और मुख में अंडा दबाए चींटियों की लिपि में छुपती है। कविता पक्षी की पीठ से कूदती है और पूरे ब्रह्मांड को सराबोर कर सागर में धंस गए आकाश पर पाल डाले नाव से उतरती है और मुख में अंडा दबाए चींटियों की लिपि में छुपती है। एक आंख में तितली के पांख की तरह रंगीनियां भरे, एक आंख में तितली के पांख की तरह रंगीनियां भरे और दूसरे में टपकने से पहले का आंसू धारे दुल्हन के श्रृंगार से फूटती है। कविता एक आंख में तितली के पांव की रंगीनियां भरे और दूसरे में टपकने से पहले का आंसू धारे दुल्हन के श्रृंगार से फूटती है। शांत शिष्ट जलाशय पर तिरती हवा में धुंधा घोट रहे भुट्टा की गंध में तैरती है। हरी धूप पर धूप के चमत्कार देख हाँफ रहे बैल के नाथ पर झलकती है। शांत शिष्ट जलाशय पर तिरती हवा में धुंधा घोट रहे भुट्टा की गंध में तैरती है। हरी धूप पर धूप के चमत्कार देख हाँफ रहे बैल के नाथ पर झलकती है। गोबर को सान सान चिपरी पात रही श्वेत केशा के पोपले मुख पर नाचती है। स्निग्ध नीलाभ कार्तिकी विहान में गंधिल छितवन तले फुफकारते नाग में दिखती है और दुश्मन पर कौंधती तलवार से ऊर्जा स्फीतियों की तरह फटकर बिखरती है और दुश्मन पर कौंधती तलवार से ऊर्जा स्फीतियों की तरह फटकर बिखरती है। ये कविता अंधेरे के पार तप्त धूप की ब्रह्मपुत्र होती है। यह कविता अंधेरे के पार तप्त धूप की ब्रह्मपुत्र होती है, जिसमें विचार स्नान कर निकलते हैं और भावों के भांड की तरह पककर टन टन बोलते हैं। यह कविता अंधेरे के पार तप्त धूप की ब्रह्मपुत्र होती है, जिसमें विचार स्नान कर निकलते हैं और भावों के भांड की तरह पककर टन टन बोलते हैं। ये कविता देश काल से परे चिदुलास की भाषा में लिखाती है और शिशु की चकित आंखों में निहित जिज्ञासा की रोशनी में बांची जाती है। यह कविता देश काल से परे चिदुलास की भाषा में लिखाती है और शिशु की चकित आंख में निहित जिज्ञासा की रोशनी में बांची जाती है। यह कविता मैं भाषा नहीं भाव की विरासत में बैठ जाता हूं। यह कविता पाकर मैं भाषा नहीं भाव की विरासत में बैठ जाता हूं। टूटता नहीं, जुड़कर अमर हो जाता हूं, जुड़कर अमर हो जाता हूं। मेरी कविता के शब्द हिंदी में नहीं मिलते पर अंग्रेजी में मिल जाते हैं, अरबी चीनी में नहीं मिलते तो क्या हुआ, सुदूर अफ्रीका के घने जंगलों में बसने वाले कबीलों की बोलियों में मिल जाते हैं मेरी कविता के शब्द। श्री प्रकाश मिश्र की दूसरी कविता का शीर्षक है भागते वसंत के फूलों की औकात। मैं अकेला हूं पर जिंदगी के दौर में पीछे नहीं हूं दोस्त। मैं अकेला हूं पर जिंदगी के दौर में पीछे नहीं हूं दोस्त। अट्टालिका नहीं, बैंक बैलेंस भी नहीं, नशीली पार्टियों के कहकहों में अपना स्वागत भी नहीं, पर वतन के पासवानों में अपनी अलग पहचान रखता हूं। मैं अकेला हूं पर जिंदगी के दौर में पीछे नहीं हूं दोस्त।
अट्टालिका नहीं, बैंक बैलेंस भी नहीं, नशीली पार्टियों के कहों में अपना स्वागत भी नहीं, पर वतन के पासवानों में अपनी अलग पहचान रखता हूं। अकेला हूं पर चुका नहीं हूं दोस्त, अकेला हूं पर चुका नहीं हूं दोस्त। किलकारियों के साथ रखे थे डगमग पांव जिनके साथ, किलकारियों के साथ रखे थे डगमग पांव जिनके साथ, उनकी याद में परचून से लिपटे शैशव में पढ़े किताब के पन्नों की तरह हूं मैं। अकेला हूं पर चुका नहीं हूं दोस्त, किलकारियों के साथ रखे थे डगमग पांव जिनके साथ, उनकी याद में परचून से लिपटे शैशव में पढ़े किताब के पन्नों की तरह हूं मैं। सड़क पर मिलते हैं जो गर्मजोशी से इधर, सड़क पर मिलते हैं जो गर्मजोशी से इधर, पर्दे के पार उनके चेहरे सर्द पाता हूं। इन उपेक्षा की निगाहों में अपना ईर्षालु धर्मी नाम पढ़ता हूं। सड़क पर मिलते हैं जो गर्मजोशी से इधर, पर्दे के पार उनके चेहरे सर्द पाता हूं। इन उपेक्षा की निगाहों में अपना ईर्षालु धर्मी नाम पढ़ता हूं। अकेला हूं पर अनजाना नहीं हूं दोस्त, अकेला हूं पर अनजाना नहीं हूं दोस्त। जिन नामों से अदावत थी कभी, जिन नामों से अदावत थी कभी, उन्हें दरबे में बंद कबूतर की तरह उड़ाकर, जिन नामों से अदावत थी कभी, उन्हें दरबे में बंद कबूतर की तरह उड़ाकर, और जिन नामों की चलन है जमाने में, उनसे चौंक कर नहीं चुमका कर। अब तो जो भी मिलता है जहां भी, नई शुरुआत की तरह रोज मिलता हूं। जिन नामों से अदावत थी कभी, उन्हें दरबे में बंद कबूतर की तरह उड़ाकर, और जिन नामों की चलन है जमाने में, उनसे चौंक कर नहीं चुमकार कर। अब तो जो भी मिलता है जहां भी, नई शुरुआत की तरह मिलता हूं। आखिर भागते वसंत के फूलों की औकात ही क्या है, आखिर भागते वसंत के फूलों की औकात ही क्या है। और अभी मैं टूटा नहीं हूं दोस्त, और अभी मैं टूटा नहीं हूं दोस्त। अकेला हूं पर जिंदगी के दौर में पीछे नहीं हूं दोस्त, अकेला हूं मगर जिंदगी के दौर में पीछे नहीं हूं दोस्त। अट्टालिका नहीं है, बैंक बैलेंस भी नहीं है, नशीली पार्टियों के कहों में अपना स्वागत भी नहीं, पर वतन के पासवानों में अपनी अलग पहचान रखता हूं।